कंपनी के मालिक की कोर्ट में पेशी। श्रीसन फार्मा के मालिक रंगानाथन की पेशी होगी। ट्रांजिट रिमांड के लिए किया गया पेश। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट चेन्नई में होगी पेशी। देखिए पेशी हो चुकी, बड़ी जानकारी। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट चेन्नई में पेशी हुई और साथ ही सिरप कंपनी के मालिक की आज देखिए कोर्ट में पेशी है। रंगानाथन की गिरफ्तारी हो चुकी है। श्रीसन फार्मा कंपनी के मालिक की गिरफ्तारी हो चुकी है। इस वक्त ये बड़ी जानकारी, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो इस वक्त की बड़ी खबर है, बड़ी जानकारी है। लगातार सिरप कांड में एक्शन जारी है। सिरप कंपनी के मालिक की कोर्ट में पेशी। श्रीसन फार्मा के मालिक रंगानाथन की कोर्ट में पेशी। ट्रांजिट रिमांड के लिए किया गया पेश। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट चेन्नई में हुई पेशी। और जायजा लिया हमारे सहयोगी नितेश गर्ग ने, देख लीजिए। मध्य प्रदेश की एसआईटी टीम ने श्रीसन फार्मास्यूटिकल के मालिक को गिरफ्तार कर लिया है और अब उसे कोर्ट में पेश करने के बाद निकाला जा रहा है। MP22T1079 बाई कार आई थी मध्य प्रदेश की टीम और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अंदर जो है मालिक को भेज दिया गया है और अब ये गाड़ी लेकर मैडम पेश कर दिया आरोपी को। मैं मध्य प्रदेश से हूँ मैडम, मध्य प्रदेश से हूँ मैं। प्लीज आपने पेश कर दिया है। आपने पेश एक मिनट साइड प्लीज। क्या कोर्ट ने क्या बोला मैडम? आप कहाँ जा रहे हैं? साइड लगा पार्किंग में गाड़ी ये लगा रहे हैं। ये मध्य प्रदेश की जो है महिला पुलिस अधिकारी है, पहुंचे हुए हैं। मध्य प्रदेश से सीधा गाड़ी से जो है ये टीम पहुंची हुई थी और आप देख सकते हैं MP22T1079 ये गाड़ी का नंबर है और इसी गाड़ी से जो है ये लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। एसआईटी की टीम ने अंदर जो है उस आरोपी को पेश कर दिया है ट्रांजिट रिमांड के लिए और अब देखना होगा कि ट्रांजिट रिमांड कब दी जाती है। जे मसराम ये महिला थाना प्रभारी हैं जो कि यहाँ पर हैं और ये आप देखिए ये इस गाड़ी से आए हुए हैं। ये सभी लोग जो है मध्य प्रदेश से सीधा आए थे और यहाँ जो है ट्रांजिट रिमांड के लिए आरोपी को अंदर इन्होंने छोड़ दिया है। कार के अंदर क्या क्या दुर्गेश एक बार कवर कर लीजिए, कुछ अगर इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन हाथ लग जाती है तो। और ये जो टीम पहुंची हुई है, आधे लोग अंदर हैं, आधे लोग मालिक को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कोर्ट के समक्ष जो है ट्रांजिट रिमांड के लिए उन्होंने पेश कर दिया है और ये गाड़ी इस तरीके से यहाँ से निकल गई है। तो फाइनली जो डॉक्टर है उसको पेश कर दिया गया है कोर्ट में और अंदर जो तमाम वरिष्ठ पुलिसकर्मी हैं वो मौजूद हैं और ट्रांजिट रिमांड के लिए न्यायालय से मांग कर रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट दुर्गेश साहू के साथ नितेश गर्ग, विस्तार न्यूज। तो आपने देखा नितेश, जब सिरप कंपनी के मालिक को कोर्ट लेकर जा रही थी एसआईटी की टीम, उस दौरान उन्होंने पूरी रिपोर्ट तैयार की और बताया कि कैसे देखिए लगातार विस्तार न्यूज ग्राउंड जीरो पे मौजूद रहा, पल पल की अपडेट आप तक पहुंचाता रहा और अब इस पूरे मामले में लगातार कार्रवाई भी जारी है। कंपनी के मालिक की गिरफ्तारी हो चुकी है। पूछताछ में कई अहम खुलासे भी हो सकते हैं। और इस बीच बड़ी जानकारी, विस्तार न्यूज की खबर का बड़ा असर। तमिलनाडु सरकार ने खबर पर लिया संज्ञान। सिरप कांड मामले में 2 अधिकारी सस्पेंड कर दिए गए हैं। बच्चों की मौत मामले में 2 अधिकारी सस्पेंड। तमिलनाडु ड्रग्स कंट्रोल विभाग के अफसर सस्पेंड किए गए। दोनों अधिकारी लापरवाही बरतने के लिए सस्पेंड किए गए हैं। विस्तार न्यूज ने जहरीली सिरप पर उठाए थे सवाल। विस्तार न्यूज ने क्लियरेंस को लेकर सवाल उठाए थे। जहरीले SR-13 बैच को दिया गया था क्लियरेंस। तो देखिए बड़ा एक्शन देखने को मिला है। नितेश मेरे सहयोगी लगातार 3 दिन से ग्राउंड जीरो पर ही मौजूद है। नितेश, अब मालिक की गिरफ्तारी हो चुकी है। तमिलनाडु सरकार ने 2 अधिकारियों पर भी एक्शन ले लिया। ताजा अपडेट दीजिएगा नितेश वहां से। बिल्कुल देखिए रसिका, इस वक्त हम मेट्रोपॉलिटन कोर्ट चेन्नई में ही मौजूद हैं। ये तस्वीरें दिखा रहे हैं जो है मालिक को यहाँ पर पेश कर दिया गया है। जो
3 गेट है इस कोर्ट परिसर में अंदर आने के। एसआईटी जो है बहुत ही गुप्त तरीके से काम कर रही है। उसे अंदर छोड़ने के बाद जब ये गाड़ी निकल रही थी तब हमने ट्रेस किया, पूछने की कोशिश की तमाम चीज़ें, लेकिन जो महिला थाना प्रभारी थी उन्होंने कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया। लेकिन जाहिर सी बात है जो कुछ स्पष्टताएं थी वो आ गई हैं, जैसे कि मध्य प्रदेश से टीम बाइक कार चलकर आई है इधर तक, चेन्नई तक, और इसके साथ ही पूरा जो है ये गोपनीय तरीके से उन्होंने कदम उठाया। दूसरी खबर जो रसिका आपने दिखाई है, एक बार तस्वीर भी दिखाते जाइए, क्योंकि 21 बच्चों का जो हत्यारा है जिस कोर्ट से गुजर कर उसे आना है मेट्रोपॉलिटन सिटी कोर्ट से मध्य प्रदेश, वो तस्वीर मध्य प्रदेश देखना चाहता है और एकमात्र चैनल विस्तार न्यूज़ यहाँ पहुँचा है, तो ये तस्वीरें ज़रूरी हो जाती हैं दुर्गेश दिखाना कोर्ट की। देखिए ये वही कोर्ट परिसर है रसिका, जिस कोर्ट परिसर में उसे पेश किया गया है। जो हमारी जानकारी है उसे कोर्ट रूम नंबर 17 में जो है पेश कर दिया गया है और वहाँ से जो है ट्रांजिट रिमांड की जो है मांग की जा रही है। अब जैसे ही ट्रांजिट रिमांड मिलेगी उसके बाद जो है इस आरोपी को जो रंगनाथन है इसको लाया जाएगा छिंदवाड़ा और वहाँ की कोर्ट में पेश किया जाएगा। ये देखिए मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट यहीं पर पेश कर दिया गया है। हम बार बार पूरी लगातार ये भी कोशिश कर रहे हैं कि हम उसे बिल्कुल जो है करीब से उसकी आंखों में आंखें डालकर 21 बच्चों की जान जाने का सवाल भी पूछ सके रसिका, और पुलिस अधिकारियों से भी तमाम चीज़ें जान सके कि आखिर ऐसा अभी तक क्या हुआ है, क्या कुछ कार्रवाई है, क्या और गिरफ्तारियां हो सकती हैं। तो हमारी कोशिश जारी रहेगी, लेकिन मध्य प्रदेश में उन तमाम परिजनों के लिए, तमाम लोगों के लिए एक राहत वाली खबर है इस संकट की घड़ी में कि जिम्मेदार को पकड़ लिया गया। अब क्या क्या डॉक्यूमेंट कलेक्ट करके एसआईटी पहुंचती है, किस तरीके से रिप्रेजेंट करती है, कितने दिन की रिमांड मिलती है, छिंदवाड़ा कोर्ट पर डिपेंड करेगा। लेकिन ये साफ हो गया कि मध्य प्रदेश जो है इस आरोपी को पकड़कर लाया जा रहा है और न्याय की कटघरे में खड़ा किया जा रहा है। रसिका, ठीक है, शुक्रिया नितेश तमाम जानकारी के लिए।